और अब आपके जो ऑपरेशन से पहले क्या क्या तकलीफें थी? मवाद गिरना था। मवाद गिरता था और सीटी की आवाज भी देता था। हाँ हाँ। और तरह भी आवाज भी देता था। वो भी तो टेंशन नहीं है। अब टेंशन नहीं है, सही हो गया। लेकिन हाँ। कभी कभी टाइम में सीटी की आवाज भी रहता है। सुनाई कितना इम्प्रूव हुआ? सुनाई के लिए पहले सुना था 50%, हाँ। 80% हो गया। वेरी गुड, वेरी गुड। तो हम देख सकते हैं आपके जो तकलीफें थी उनमें संतोषप्रद लाभ है, और इसका पूरा क्रेडिट मोहिजुद्दीन और उनके परिवार को जाता है, जो असम से लगभग 2000 किलोमीटर की यात्रा तय करके हमारे पास पहुंचे। कितना किलोमीटर है? 2000 है। असमिया में कुछ कहना चाहेंगे? कारोबार के वजह काনের প্রবলেম থাকে, ওষুধ পেশ হেলথ কেয়ার में আশা করো আর চিকিৎসা পাতি ভালো।